टू विनय यूट्यूब चैनल में आप लोगों का दोस्त विनय। तो गाइस जिस तरह का आपको और मुझे बेसब्री से इंतजार था दिवाली, यानी कि दिवाली आ चुकी है। दिवाली पर हम लोग करने वाले हैं आप अनबॉक्सिंग पटाखों की। तो गाइस आज की इस वीडियो में यही करने वाले हैं, तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो। आ चुके हैं पटाखे, इनको रखते हैं। अब शुरू करते हैं ये अनबॉक्सिंग। सबसे पहला पटाखा है स्क्रैचशॉट वाला शॉट। स्क्रैचशॉट इसके अंदर यहाँ पे भी लिखा हुआ है। तो गाइस ये देख सकते हैं बिल्कुल मेरे पास ऐसा ऐसे एक और डब्बा है, आपको एक बार दिखा देते हैं। ये देखिए दोनों सेम है, बढ़िया आप लोग देख सकते हैं दोनों एक ही कंपनी के हैं। तो गाइस अब शुरू करते हैं नेक्स्ट पटाखे के साथ। नेक्स्ट है हमारे पास छोटे आइटम बम, देख सकते हैं आप छोटे छोटे से हैं। इनके अंदर पीस आते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 पीस आते हैं एक डिब्बे में। मेरे पास ऐसे ऐसे 2-3 डिब्बे हैं, मैं अभी आपको एक एक ही दिखा रहा हूँ। इनको भी करते हैं सारे। अब निकालते हैं अगला चीज। अगली चीज जो आ रही है वो है जिनको मैं बेचारी को भी कहता हूँ। तो इन लोगों ये आया है मेरे पास है ऐसे 3 पैकेट है, वो भी दिखाते हैं आपको। बिल्कुल सेम ये 50 का आता है, 125 का है। तो चलिए अब देखते हैं दूसरी सीरीज। अब मेरे पास आए हैं बुलेट बम, देख सकते हैं आप बुलेट बम का पैकेट है। इनके अंदर 10 आते हैं, 10 नहीं है, 5 ऊपर 5 नीचे 10 है। 2 पैकेट है, इनकी कोई टेस्टिंग के वीडियो जल्दी आएगी। अब लेते हैं नेक्स्ट पटाखा। अब मेरे पास आ रहा है नेक्स्ट आपका मेरा सबका फेवरेट वीआईपी। इसके अंदर 10 बम आ रहे हैं इसके अंदर। तो चलिए इनकी भी और टेस्टिंग के वीडियो जल्दी आएगी। तो चैनल पर हम लोग जल्द से जल्द सब्सक्राइब, बेल आइकन को लाइक कर दो और बेल आइकन को ऑन। तो गाइस अब देखते हैं इनको बहुत सब सावधानी से जलाना होता है। तो अब लेते हैं दूसरा। अब आने वाला है हमारे पास सबसे पुराना कोटी। ये है कोटी, मीडियम साइज की नहीं बड़ी साइज की है, बल्कि आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए इतनी बड़ी है कोटी। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 कोटी है टोटल। 9 या 10 में एक जला दी थी जल्दी से। अब देखते हैं दूसरा पटाखा। छोटे छोटे से ये बम है से मेरे पास आया है। पॉप ऐसे प्रकार का आता है। ऐसे खोलते हैं, ऐसे लेते हैं और ऐसे ऐसे फटता है गाइस। ये देखिए पॉपअप कैसे बचता है, ऐसे ये बचता है। ये बस उतना ही है, सॉरी गलती से बच गया। अब है ये 2 शॉट्स। ऐसे मेरे पास एक और 4-5 पैकेट है, इसके लिए मैं दूर से ये 2 हाथ वाले बम है। एक नीचे ही बचता है, एक ऊपर जाके बचता है। आप लोग देख सकते हैं 5 पीस आते हैं एक में, मैं 10 पीस लेकर आया हूँ। तो गाइस ये पूरी थैली खत्म हो चुकी है। अब लेंगे नेक्स्ट। तो गाइस अब मेरे पास एक फुल जेडियो का पैकेट, जिसके अंदर ये 2
5 पैकेट आए हैं, आप देख सकते हैं रेड एंड ग्रीन फुलझड़ी है, इसके ऊपर लिखा हुआ 5 पैकेट है, अच्छी फुलझड़ी है, इसको भी देखेंगे खोल के। अब जाते हैं नेक्स्ट पटाखा। ये गाइस ये थोड़ा नया सा है, बटरफ्लाई कलरफुल लिखा हुआ है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बटरफ्लाई कलरफुल। अंदर से आपको दिखाता हूँ कैसा है, ऐसे ऐसे कुछ आया है, तो ये देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 बम आए हैं। इसकी भी टेस्टिंग की वीडियो जल्दी आने की कोशिश करूँगा, मैं जल्दी आने की कोशिश करूँगा। अब निकालते हैं नेक्स्ट पटाखा। तो गाइस वापस से मेरे पास आते हैं पॉप पॉप, इनकी टेस्टिंग हो चुकी है। अब आइए मेरे पास वापस से बड़ी कोटी, ये वैसे भी ऐसी है, बड़ी सी है। अब नाइस, ये थोड़ी छोटी कोटी है, आप लोगों को दिखा देता हूँ बड़ी कोटी और छोटी, देख सकते हैं थोड़ी सी साइज में डिफरेंस है। और ये पीस आते 1 2 3 4 5 6 7 8 9 पीस आ रहे हैं इसके अंदर गाइस, आप लोग देख भी सकते हैं 9 पीस आ रहे हैं। अब दिखाते हैं कुछ और। तो गाइस ये है चक्री, चक्री के मेरे पास है 2 पैकेट, आप लोग देख सकते हैं 2 पैकेट है मेरे पास चक्री के। ये को खोल के देखते हैं गाइस, देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 टोटल 20 चक्री है हमारे पास। 20 से तो ज़्यादा ही है, क्योंकि मैं अभी आपको कम कम दिखा रहा हूँ, और भी पटाखे हैं हमारे पास। अब आ रहे हैं हमारे पास ये कुछ अच्छी चीज़ है। तो गाइस इसमें आते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 12 13 14 15 16 17 25 पैकेट आ रहे हैं इसके अंदर गाइस, तो सही है ये भी। तो गाइस देख सकते हैं कम लाते हैं कुछ गाइस, वापस से यही है हमारे पास। अब गाइस दोनों फेरे खत्म हो चुकी है, अब आगे देखते हैं गाइस। अरे ऊपर नहीं ना कुछ, तो फिर गाइस पूरे पटाखे बिक के बस एक चीज बाकी है, वो मैं अभी लेके आता हूँ। तो फिर गाइस आज ये फाइनल चीज हमारे से चलने वाली है, इसकी वीडियो आ चुकी है चैनल पर, आप जाके देख सकते हो। तो गाइस पूरी चीज हो चुकी है, अब हम लोग आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में। तो गाइस अब मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा सी यू। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना और लाइक करना गाइस, 10 से 10 सब्सक्राइब करो, और टेस्टिंग की वीडियो जल्दी आएंगी।